आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। इस बार जो एसएससी की नई गाइडलाइंस आई हैं उसमें पैराग्राफ पर बात की गई है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि पैराग्राफ अगर आता है तो उसमें कैसे टाइप का इस्तेमाल करना है और कहाँ पे इंटर का इस्तेमाल करना है। एग्जाम में ऐसे ही दो बॉक्स होंगे, एक बॉक्स में आपका मैटर होगा और नीचे आपको टाइप करना होगा और इधर राइट साइड में इधर सेकंड वगैरह टाइमर लगा होगा जो चल रहा होगा। देखिए पहले क्या होता था, पहले ऐसे अभी जो हमने इतना गैप करके रखा है ऐसे नहीं आता था मैटर ऐसे कंटिन्यूअस आता था। मैटर ऐसे लगातार लिखा होता था, उसमें कहीं ब्रेक नहीं होता था, आपको लगातार टाइप करते हुए चले जाना है। लेकिन इस बार क्या है, इस बार उन्होंने पैराग्राफ की बात की है तो 90% चांस है कि पैराग्राफ देंगे। तो जहाँ से पैराग्राफ शुरू होगा वहाँ पे क्या करना है, टैब का इस्तेमाल करना है। जैसे हम इसको लिखना चालू करते हैं तो हमें स्पेस दे के आगे नहीं बढ़ना है। कुछ लोग क्या करते हैं 5 स्पेस दे देते हैं, ऐसे 1 2 3 4 5, ऐसे नहीं, इससे आपका स्पेस जो है नुकसान हो जाएगा। आपको क्या करना है, टैब का इस्तेमाल ऐसे कर देना है, फिर ऐसे टाइप करते हुए चले जाना है। और फिर मान लीजिए आप टाइप करते हुए आए, यहाँ पे आ गए चेंजिंग तक, तो क्या करना है आपको, ऐसे मान लीजिए हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं, आप यहाँ पे लिखते हुए और चेंजिंग तक आ गए। अब आपको यहाँ पे टैब नहीं देना है कि यहीं पे टैब दे दें। अब लाइन ये ख़त्म हो गया, पैराग्राफ ख़त्म है, इस वजह से एंटर। अब आप नई लाइन में आ चुके हैं तो फिर टैब का इस्तेमाल ऐसे करके ऐसे फिर ऐसे आगे बढ़ जाना है। ठीक, तो इस तरीके से आपको टाइप करना है। अगर अभी भी कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट करिए, आपको हम आंसर करेंगे। जय हिंद।